आज हमारे पास एक बहुत ही स्लो लैपटॉप आया जिसे चालू होने में 10 मिनट लग रहे थे। Yeah. लैपटॉप की स्पीड बूस्ट करने के लिए हमने कस्टमर को सजेशन दिया कि 128 GB की NVMe SSD लगा ले। बात तो सही है। कस्टमर का कंफर्मेशन लेने के बाद हमने काम स्टार्ट कर दिया। SSD को मदरबोर्ड पे इंस्टॉल कर दिया। पैनल को लगा के सभी स्क्रू वापस लगा दिए। विंडोज 11 इंस्टॉल करके सभी ड्राइवर और सभी सॉफ्टवेयर भी इंस्टॉल कर दिए।